मैं दुनिया और मेरा चैनल है विरोधी। अभी अमेरिका में पब्लिश हुई है रिपोर्ट वहाँ के 124 आर्मी ऑफिशियल, जैसे फ्रेंच में मैंने बताया था वहाँ के ऑफिशियल ने वहाँ पे कहा था कि यहाँ पे सिविल वॉर हो सकता है। ऐसी रिपोर्ट अमेरिका में जनरेट हुई है कि उन्होंने कहा है कि 4 ऑफिशियली जो पहले रिटायर ऑफिशियल है उन्होंने कहा है कि यहाँ पे अमेरिका में ये जो कम्युनिस्ट रिजीम है ये कहीं ना कहीं हावी हो रहा है। सारे का सारा कम्युनिस्ट यानी कॉरपोरेट और मीडिया हाउस, इसको लेके उन्होंने क्वेश्चन उठाया क्योंकि मीडिया वहाँ पे बिल्कुल ही कॉरपोरेट क्या तो बिक चुका है। फ्रीडम ऑफ जो स्पीच की बात करते हैं उसमें बिल्कुल कहीं ना कहीं सेंसरशिप लग चुकी है। और आप सब ये इंडिया में भी हो चुका है क्योंकि कम्युनिस्टिज्म बहुत आगे हो चुका है। मैं कम्युनिस्टों के बारे में बताता रहता कितनी तरीके से इन्होंने कॉरपोरेट के थ्रू सारी दुनिया में इनकी गवर्नमेंट बनी है और ये एक तरीके से मोनोपोली है और आप पे सेंसरशिप लगाई। ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन ने जो सैंक्शन चाइना को लेके लगाए थे, आप सब देख रहे हो सैंक्शन लगाते रहते थे उसको कहीं ना कहीं, लेकिन आज चाइना की मैं बता चुका हूँ चाइना की जीडीपी इस समय सबसे हाई लेवल पे जा चुकी है उसकी, जो पहले भी नहीं थी क्योंकि चाइना को इन्होंने खुला छोड़ दिया जब से बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन आ रखा है। क्योंकि शी जिनपिंग जो कर रहे हैं अपने देश में उनकी ग्रोथ काफ़ी हाई है चाइना की। और सेकंड मेजर स्टेप ये है कि जो वहाँ पे इमिग्रेंट्स आ रहे हैं इलीगल जो काम कर रहे हैं अमेरिका में अलग अलग वहाँ पे उनको क्रिमिनल रिकॉर्ड है सारा का सारा, तो वो अमेरिका में आके माइग्रेट और वहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है जो वहाँ की जो वैसे तो वो भी सब फंसाई हुई है लेकिन वहाँ पे जाके वो गलत काम कर रहे हो और उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं और उन्हें अनदेखा किया जा रहा है। तो बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्वेश्चन उठाए गए हैं क्योंकि अमेरिका कियोस में जा चुका और उस पे मैं 1 साल से बता रखा हूँ क्योंकि उसकी इकोनॉमी बिल्कुल क्रैश करने वाली, डिक्लाइन करने वाली है और उसको कहीं ना कहीं कियोस में डाला जा रहा है क्योंकि ग्लोबली कुछ इलियट ग्लोबलिस्ट लोग पूरी दुनिया को कंट्रोल करते हैं। तो वो लोग किसको कब बनाना है, किसको कब चढ़ाना है, किस देश को कब, तो उनके ऊपर है। तो अमेरिका इस समय डाउन है। तो मैं ये बता रहा हूँ कुछ वहाँ के जो नेशनलिस्ट लोग हैं, नेशनलिस्ट हर जगह पे होते तो उन्हें ये चीज़ें देख के अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन उनके हाथ में कुछ नहीं है, कुछ नहीं कर सकते। उनके आर्टिकल भी अलग अलग जगह पे छपते, अनोनमस छपते क्योंकि जो उनके एजेंट है, जो एडमिनिस्ट्रेशन है अमेरिका में, जो ऑफिशियल है, वो सारे के सारे डिसइंफॉर्मेशन फैलाए जा रहे हैं, एक से बढ़कर एक डिसइंफॉर्मेशन। और वही कहीं ना कहीं अमेरिका आज भी कहीं ना कहीं सुप्रीमेसी जानी जाती है। अमेरिका जो मीडिया जो वहाँ के पब्लिकेशन छापते हैं, जो वहाँ पे जो छपते हैं, वो सारी दुनिया कहीं ना कहीं आज भी कहीं ना कहीं मानती है इन चीज़ों को। तो इसलिए अमेरिका का मेरे को बताना पड़ जाता है, वरना मेरे को पता है अमेरिका कुछ नहीं आज की डेट में और आने वाले 10 साल में उसे कोई भी नहीं पूछेगा। तो जोए बाइडन ने भी इस समय, जैसे मैं इजराइल का भी बीच बीच में बताता रहता हूँ, इजराइल के साथ उन्होंने कहा कि इजराइल स्वतंत्र कुछ भी कर सकता है। तो इजराइल का मैं काफ़ी बता चुका हूँ वैसे इजराइल का, क्योंकि वहाँ पे वो रॉकेट लॉन्चर छोड़ते रहते हैं क्योंकि वहाँ पे जो आतंकवादी चरमपंथी संगठन है हमास और उसके सपोर्ट में इंडियन लोग काफ़ी हैशटैग चलाए जा रहे हैं। उनका कुछ लेना देना नहीं है उससे, लेकिन उन्हें मेरे जाने कुछ भी करते रहे। लेकिन मैं अपना वो बताता हूँ। और जो आप देख रहे हो नई नई, मैंने 1-1.5 साल पहले बताया था कि जो मैं नाम नहीं बता सकता किसी नई नाम, क्योंकि अभी आप देख रहे हो फंगल इन्फेक्शन आ चुके हैं, ब्लैक फंगल जिसे कहा जाता है। तो नए नए क्योंकि कहीं ना कहीं इस पर ना कई सारी रिपोर्टें आ चुकी थी और मैं भी उन्हीं के हवाले से बोलता हूँ। और तो कुछ मेरी अलग थिंकिंग हो जाती है, इतना सब कुछ देखने के बाद तो सोच सी बन जाती, तो वही सब मैं बताता रहता था। तो 1 साल पहले से जो लोग मेरे को देख रहे थे मैंने ये तो जरूर बताया था कि आप पे नया यूज होगा, नए नए आएंगे, बायोलॉजिकली वारफेयर हो सकती है। तो आप देख रहे हो नए नए केसेस मिल रहे हैं जिससे कह रहे हैं आंखें जा रही हैं, आंखें निकालनी पड़ रही है, आपके ब्रेन तक जो होती है फफूंद वो लग रही है और ये वेट में जहाँ पे गीलापन रहता है पानी वानी, तो उसके कारण क्योंकि इम्यूनिटी पहले ही कमजोर कर दी गई है आपको उसके नाम पे। तो इस तरीके से आपको नई नई डिजीजें लाई जाएंगी आने वाले टाइम में, क्योंकि उनका अल्टीमेट गोल है कि आप लोगों की जनसंख्या को कम करना। तो उसके लिए मैंने कई सारे बताए थे और ये तो अगले साल देखना इससे भी भयंकर भयंकर आएंगी। तो मैं ये भी कह रहा हूँ आपको, तो आपके पास कुछ करने के लिए नहीं होगा, आपको एक तरीके से साइकोलॉजिकली कर रहे हैं, मेंटली आपको मार देना चाहते हैं, क्योंकि हर तरीके से उन्होंने आपको कहीं ना कहीं कंट्रोल करा है और नहीं चाहते कि आपका उस सर्वाइव किट जो होता है, क्योंकि आप रहोगे पृथ्वी पर
तो आप कहीं ना कहीं उसके रिसोर्सेज यूज करोगे, पानी निकालोगे, ये निकालोगे, तो ये उन्होंने बहुत पहले से प्लानिंग कर रखी, तो उसे ये खत्म कर देना चाहते हैं। तो इसलिए वो इन चीज़ों को कर रहे हैं, और नए नए ये डिजीज, फ्लू या कितने भी आपको, क्योंकि ये सब ना लैब में बने हुए हैं। और मैंने बताया था डॉक्टर ब्रैकेट ओपन फ्रॉड माइनर ची के बारे में, तो उसको आप देख सकते हो। कल बिरवान ने, पलकी शर्मा ने वो सेम चीज बताई। अभी वही कह रहा था, फंडेड है 2015 में, फिर वो 2 दिन बाद दिखाते हैं वही सब चीजें, तो बात अलग है। लेकिन मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, और ये मैं आश्चर्य हो गया कि टीवी में ये चीज उन्होंने बताई एक तरीके से, क्योंकि कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट कह रहे हैं ऐसा कुछ है नहीं, लेकिन उसने फंड किया है बड़ो CDC, और उसे फंड करता है दरवाजा सारी दुनिया, और दरवाजे को फंड करते हैं को रोड फैमिली। तो इस तरीके से सारी दुनिया कंट्रोल है कुछ इलियट्स के कारण। और कुछ लोग तो ये भी मानते हैं, जैसे हमारी सिविलाइजेशन है, हम आर्यन मानते हैं, लेकिन जो साउथ वाले हैं, मैं उसका भी बता देता हूँ, क्योंकि अलग अलग कॉन्स्पिरेसी। वो कहते हैं कि हमारी सबसे पुरानी कुमारी कुंदम सिविलाइजेशन को एक बुक भी लिखी हुई है किसी ने, द लॉस्ट ऑफ सिविलाइजेशन। तो उसमें जो कुमारी कंदम जो सिविलाइजेशन है, और लुमेरिया, तो उसे में बताया गया कि वो 15,000 BC कॉमन एरा, तो उतनी पुरानी, और उनकी जो सिविलाइजेशन है वो अलग अलग देवी देवताओं को मानते हैं, और तमिल लैंग्वेज को सबसे ओल्डेस्ट लैंग्वेज मानते हैं। और कहते हैं कि जो तमिल है वहीं से सारी की सारी लैंग्वेज है कहीं ना कहीं डेवलप हुई है। जैसे आप लोग संस्कृत मानते हैं, तो उनका मानना है तमिल लैंग्वेज। आप लोगों ने वीडियो तो देखे होंगे तमिल और संस्कृत के उसके स्क्रिप्शन के, लेकिन उनका अलग मानना है, क्योंकि वो कहते हैं कि ये जितने भी जैसे आर्यन लोग हैं, ये भी कहीं ना कहीं उन्हीं के वो हैं। तो इस तरीके से जोड़ते, वो भी इन एलियट्स के साथ जोड़ देते हैं आर्यन लोगों को। कहते हैं कि इन सबको बसाया गया है, ब्राह्मण जो है या जितने भी हम जैसे लोग हैं, कहीं ना कहीं ये भी ज्यूज कम्युनिटी से हैं, और ये भी कहीं ना कहीं ब्राह्मण है, ये भी कोई काम करते, माइनॉरिटी में रहते, मेजॉरिटी पे राज करते। तो उनका एक अलग अलग कॉन्स्पिरेसी इतनी सारी है ना इन चीज़ों में, तो मैं इसलिए बीच बीच में बता देता हूँ ये सब चीज़ें भी, क्योंकि उनका एक अलग है पर्सपेक्टिव, क्योंकि वो मुर्गन की पूजा करते हैं। और ऐसा है कि जैसा मैं बता रहा हूँ ना, कि पुराने ज़माने में जो सिविलाइजेशन हुआ था, तो कहीं ना कहीं सब कनेक्ट तो थे, सारा वर्ल्ड कनेक्ट था। और आप देखोगे कि तमिल का भी कहीं ना कहीं कोरियन भाषा से सिमिलर वर्ड है, जो मलेशिया में मलय बोलते हैं उनसे सिमिलर वर्ड है, इंडोनेशिया से उनके सिमिलर वर्ड मिल जाएंगे यहाँ। और जो साउथ की भाषा हो तो सारी सिमिलर सी है लगभग वर्ड, और संस्कृत से भी कई वर्ड सिमिलर होते हैं, तमिल के मिलते जुलते शब्द। और सारी दुनिया की लैंग्वेजेस आप देखोगे ना, कहीं ना कहीं सिमिलरिटी होती है उनमें काफ़ी ज़्यादा, बस थोड़ा बहुत अंतर होता है जो बोल लैंग्वेज होती है। तो वहाँ से कहीं ना कहीं कनेक्शन तो बनता है हर किसी का, क्योंकि पहले कनेक्ट थे नहीं कनेक्ट थे। तो इन सब पे भी मैं बोल देता हूँ, लेकिन आप देख लो। और रही बात इसकी, मैं इजराइल पे एक और बात कहूँगा कि इजराइल की जो आज हो रहा है, मैं ये भी बताता रहता हूँ कि वो अखंड इजराइल बनेगा, उसका चाहे कुछ भी कर ले, लेकिन वो उन्हें बनाना है और उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि इजराइल को सपोर्ट है। और थर्ड वर्ल्ड वार जब होगा, क्योंकि इंडिया में, क्योंकि ना इस समय ना बहुत आपको लग रहा होगा स्थिति नॉर्मल बिल्कुल नहीं है। आप सब देख सकते हो हर जगह कहीं ना कहीं 1-2 भागों में बढ़ चुकी है इंडिया की, क्योंकि इंडिया में, क्योंकि वो मेजॉरिटी में जब भी होते हैं वही कर देते हैं। तो इंडिया 2 भागों में बट रहा है कहीं ना कहीं, और इंडिया को बांटने वाले कहीं ना कहीं ये सोशल मीडिया का योगदान है। और वो तो पहले से बटे हुए, जब खिलाफत आंदोलन हुआ था तो खिलाफत में तख्ता पलट हुआ था वहाँ पे टर्की में, लेकिन खिलाफत आंदोलन चलाए गए थे यहाँ पे, और गांधी ने सपोर्ट किया था खिलाफत का। तो ये भी याद रखने वाली बात है। और 90% मुस्लिम ने, जब 1946 में इलेक्शन हुआ था, तो उन्होंने पाकिस्तान के फेवर में वोट किया था, जिसमें से आधे गए, आधे इंडिया में रुक गए। तो ये इनके बारे में फैक्ट है जो मैं बता देता हूँ, क्योंकि ये ऑन रिकॉर्ड है, आप चाहे देख सकते हो उनके डॉक्यूमेंट्स में, आप चेक भी कर सकते हो, आप कुछ सर्च मार लेना 1946 इलेक्शन, क्योंकि उसी के आधार पर पाकिस्तान बटा था, ना तो पाकिस्तान होता ही नहीं। तो ये एक चीज़ है, तो ये सब लोगों को पता होनी चाहिए, क्योंकि आज जो हो रहा है हालात एक से बढ़कर एक बदतर हो रखे सारी दुनिया के। सारी दुनिया कहीं ना कहीं लॉस्ट पे है, कहीं ना कहीं हर कोई घर के अंदर कैद है सारी दुनिया में, कहीं ना कहीं जितने भी लोग हैं हर जगह से ऐसी रिपोर्ट आ रही है, क्योंकि
जो साउथ अफ्रीका में हो रहा है उधर दिखाते डेथ रिपोर्ट बहुत ज़्यादा हाई हो चुकी है, ब्रिटेन में, यूके में जम्मल जी लगा दे रहे, यूरोप का हाल बुरा कर रखा है उन्होंने। एक तरफ उनकी चैंपियंस लीग, यूएफए लीग चल रही है और दूसरी तरफ उनके जो हालात है उनके भी बद से बदतर कर दिए गए, क्योंकि उन्हें ना न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जब लाना है तो उन्हें ना जो अभी तक डेवलप कंट्री थी और अंडर डेवलप कंट्री थी और जितनी डेवलपिंग कंट्री थी, तो इन सबको एक ढांचे में लाना है उन्हें। तो एक ढांचे में कैसे आएंगे, जो डेवलपिंग है उनको फाइनेंशियली कमजोर किया जाए, जो अंडर डेवलपिंग है उनकी तो हालत थोड़ी सी सुधार दी जाए कहीं ना कहीं, या और बेकार बदता है, लेकिन सबको एक दायरे में लाना है उन्हें, तभी जाके उनका आज वैसे तो एंट्री सब ले चुके हैं 90% लोग, तो अभी भी जान नहीं पा रहे इन सब चीज़ों में आके भी, जो उन्हें नया विश्व बनाना है तो उसमें सारे के सारा ये सब कॉन्सेप्ट है। और नया विश्व तभी बनेगा जब वो सबको एक उसमें लाएंगे दायरे में, तो तब वहाँ पे उनका राज चलेगा, उनकी एक हुकूमत आएगी और उनका एक स्ट्रक्चर होगा, क्योंकि आज भी उनका कंट्रोल पूरी तरीके से है नहीं, क्योंकि आज भी ब्लैक मार्केटिंग के थ्रू बहुत सारे लोग उनसे बचे हुए हैं, बहुत सारे लोग आज भी अपनी मर्जी का कर रहे हैं, जैसे मैं कर लेता हूँ, लेकिन जब आएगी, और ये इसलिए। और सेकंड चीज़ ये मैं बताना चाहूँगा, जैसे आप लोग कहते हो ना, तो जिन लोगों को जैसे लग गई है तो उन लोगों से हमेशा बचे, जैसे मेरे पड़ोसियों को लग गई है तो उनसे आप ना खुद ब खुद ना क्वारंटीन हो जाए, ऐसे लोगों से बच के रहे, क्योंकि ऐसी रिपोर्टें भी आ रही कि आप उनके साथ ना स्किन टू स्किन बात भी कर रहे हो ना, तो उनसे फैलने का ज़्यादा खतरा और नए नए डिजीज उत्पन्न हो रहे हैं, और इंटरकोर्स किसी ने कर दिया जिसने लगा रखी है तो उनको भी खतरा है। और ऐसा काफ़ी मेडिसिन के डॉक्टर और काफ़ी बड़े बड़े डॉक्टर्स ने बता रखा है इन चीज़ों के बारे में, कि आप लोगों को उन लोगों से बचना होगा जिन लोगों ने लगा रखी, कम से कम 10 दिन के लिए तो उनसे बच के रहें। आपको पता करना होगा लगवा ली तो उन लोगों ने, क्योंकि ये लोग कहीं ना कहीं खुद अपने में इंजेक्ट करवा रहे हैं और फिर दुनिया को नई नई चीज़ें करवा रहे हैं, और इन्हें पता नहीं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, क्योंकि ये लोग आप खतरा बन चुके हैं, और ऐसे आप एक चलते फिरते एक जॉम्बी से कम नहीं है सारी दुनिया में। तो इन लोगों से बच के रहें, क्योंकि 10-12 दिन बाद इन्होंने तो अपना आपको कमज़ोर कर बना लिया, वीक बना लिया, क्योंकि ये mRNA जो लगाई जा रही है इसके बहुत पहले से ट्रायल हो चुके थे, काफ़ी रिपोर्टें आ रखी थी, और ये आप उनको दे रहे हैं एक तरीके से, वो बहुत बड़ा इम्प्लांट है, नैनो पार्टिकल्स है उसके अंदर एक से एक, जिसके काफ़ी डिसएडवांटेज है, और इन्होंने अपने में इंजेक्ट करवा लिए नासमझी के लिए। तो ये सब है, लेकिन लगवानी सबको पड़ेगी, अल्टीमेट मेरे को भी लगवानी पड़ेगी, सबको लगवानी पड़ेगी, क्योंकि बचने का तरीका नहीं है इन चीज़ों से। तो जब तक बचे हो बस वही है, आप खरीद लो उसे डॉक्टर को तो फेक बनवा सकते हो, बस कोई एक तरीका है। तो थैंक यू सो मच जो लोग देख रहे हैं,